इंसान जो है वो जंगलों में भी बसा जा रहा, बताओ कहीं जगह नहीं छूट रही। तो बताओ जानवर बेचारे कहाँ जाएंगे अगर इंसान पे हमला ना करे तो? हैं? कहीं ना कहीं तो भाई उनको भी जगह चाहिए। विश्वास नहीं हो रहा? दिखाते हैं तुमको। यहाँ देखो बगल में सब सोसाइटी बनी है, सब देख रहे हो? वैसे सोसाइटी के बीच में एक छोटा सा जंगल है, छोटा सा। देखो अब ये भी तो बेचारे जानवर है, देखिए ये भी जानवर है बेचारा। अब ऐसे एक दो नहीं, यहाँ पे बहुत सारे हैं। तो ये बताओ कहाँ जाएंगे जब जगह नहीं छोड़ोगे इन जानवरों के लिए, बेचारों के लिए? अभी कुछ दिक्कत हो जाएगी तो बताओ।